नमस्कार व्यूअर्स, मेरा नाम है सोमन पॉल और आप लोग देख रहे हैं पेट्स एम्पायर नाम को आपका हमारे यूट्यूब चैनल। तो आज जो बात है आप लोगों से शेयर करना हुआ है कि जो आपके ऑस्ट्रेलियन पैरट्स होते हैं जैसे जावा, फिंचेस, बजरी, कॉकटेल, लव बर्ड्स और पिजन भी जिसके पास होता है, उन्हें एक प्रॉब्लम होता है जिसे सोके कहते हैं या सोकड़ा कहते हैं हिंदी में, और जिसे बंगाली में सूखा हो जाना बोलते हैं, सूखा सूखा पड़ जाना ऐसा कुछ बोलते हैं। वो बेसिकली होता क्या है कि आप लोग जो इमेज देख रहे हैं, देखिए ज़रा गौर से इस इमेज को, आप लोग देख सकते हैं इस इमेज को। तो प्रॉब्लम क्या होता है, ये होता है कि सॉफ्ट फूड और आपका जो कि प्रोटीन खाना और कैल्शियम, इन सब की कमी से पानी मेन जो होता है, पानी ठीक तरह से ना पी पाना या अच्छा पानी ना पी पाना, फ्रेश पानी, इस प्रॉब्लम की वजह से ऐसा बीमारी आता है पिजन में या आपके ऑस्ट्रेलियन पैरट्स, वेजी, लवबर्ड, कॉकटेल, ठीक है, रॉप रैट, आपके जो रिंगनेक पैरट होता है, फिंचेस, इसमें भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप लोग इस इमेज को देख सकते हैं, ज़रा गौर से देखिए। तो आप अगर ऐसे आपके पास होगा तो आपके सिम्टम्स क्या होंगे, आप पहचान कैसे सकते हैं कि आपके बर्ड्स को ये बीमारी हुआ है। तो आपके बर्ड्स को जब ये बीमारी होगी तो आपको पहले पहले मालूम नहीं चलेगा, ठीक है। अगर आप बर्ड्स कॉलोनी में रखते हैं तो आपको नहीं मालूम चलेगा, बर्ड्स अचानक ही मर जाएंगे। तो आपको डेली तो बर्ड्स को आप चेक नहीं कर सकते, अगर आपके पास पिजन है तो भी आप डेली नहीं चेक कर सकते। तो ये इसी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम ये होते हैं, ये बाद में बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और आपके पिजन या पैरट्स मर जाते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, ऐसा अगर हो जाता है और आपको अगर लास्ट में पता चलता है तो आप कैसे इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, और इसका आपके जो सिम्टम्स क्या होते हैं, सिम्टम्स जो इसका हो वो क्या होते हैं। तो देखिए आप जो है कि इसका सीना देख सकते हैं और इसका बॉडी भी देख सकते हैं। बॉडी में जो सीना है, ये आप इस इमेज में देख सकते हैं, बॉडी की जो सीना है वो थोड़ा जो सीना है वो थोड़ा बाहर आ चुका है और बॉडी एकदम सूखा पड़ चुका है। देखिए ज़रा गौर से, अगर आप पिजन है आपके पास, पिजन को जब पकड़ेंगे ना तब आप देख सकते हैं कि उसका सीना बाहर आ चुका है, एकदम एकदम लकड़ी जैसा सख्त हो चुका है और सीना बाहर आ चुका है। और फिंचेस में भी आपको ऐसा नज़र आएगा, देखिए ज़रा गौर से। फिंचेस, जावा, कॉकटेल, लवबर्ड, इसमें भी आप अगर सीने में हाथ देंगे तो ऐसे नज़र आएगा। तो ये बेसिकली कैल्शियम, प्रोटीन, ठीक है, और पानी ना पीने का ये नतीजा होता है, ऐसा हो जाता है। तो आप इसका इलाज कैसे कर सकते हैं, तो इलाज बेसिकली जो है कि होता है, लेकिन जो होगा कि आपके बर्ड्स ठीक होंगे कि नहीं उतना गारंटी तो नहीं है, फिर भी आप ट्राई कर सकते हैं। मैं जो दवाई बता रहा हूँ, एक होता है कि विब्रामाइसिन नाम का एक दवाई होता है, ठीक है, और एक होता है कि फ्लेजल नाम का एक सिरप और एक दवाई आता है। वो सिरप, वो जो सिरप नहीं, आप जो दवाई आता है वो दवाई ले लीजिए। विब्रामाइसिन और फ्लेजल नाम का जो दवाई है, उन दोनों को मिक्स्ड कीजिए अच्छी तरह से, ठीक है, और मिक्स्ड करके आपके बर्ड्स को पानी में मिला के दे सकते हैं। इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। और है कि जो दूध जो होता है ना, दूध को उबालिए बहुत अच्छी तरह से, दूध को उबाल के जब दूध एकदम उबाल के एकदम अच्छी तरह से जब उबाल जाएगा तो उसमें थोड़ा नींबू डाल दीजिए, तो वो एक तरह से छना बन जाएगा, ठीक है। और इस जिससे रसगुल्ले वगैरह बनता है, ठीक है, मिठाई वगैरह, तो उसे आप लेके वो जो छना होगा ना, जो एकदम जो जिससे लस्सी बोलते हैं, जिससे लस्सी वस्सी बनाया जाता है, उसे लेकर आप धूप में सुखा सकते हैं या फिर इसे थोड़ा सा आग में जला सकते हैं। जला के एकदम छोटा छोटा चने के बराबर छोटा या फिर टैबलेट के बराबर दाना कर लीजिए, ठीक है। जैसे ये इमेज आप देख सकते हैं, ऐसे छोटा छोटा दाना जैसा बना लीजिए, पिजन जिससे अच्छी तरह से खा सके। और अगर आप बजरी को देना चाहते हैं तो बजरी को, कॉकटेल को, जैसे अच्छी तरह से खा सके। पिजन के मुकाबले बजरी का या कॉकटेल का, फिंचेस का थोड़ा छोटा होना चाहिए, आप दे सकते हैं, इससे भी बहुत मदद मिलेगी आपको। और एक होता है कि किशमिश और सफ़ेद तिल जो होता है ना, उसे दोनों को मिक्स्ड करके आप अपने बजरी को, कॉकटेल को, पिजन को दे सकते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए पेट्स एम्पायर। जय हिंद, वंदे मातरम।